हर इंसान की तीन तरह की दुनिया होती है। एक दुनिया वो जो उसके अंदर है, दूसरी वो जो उसके बाहर है, और तीसरी दुनिया वो जो वो इन दोनों के बीच अपने लिए बनाता है, जिसके बिना वो जी नहीं सकता। मेरे लिए मेरी फैमिली वो दुनिया है। उनके लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ, किसी भी हद तक जा सकता हूँ। फिर कोई चाहे मुझे मतलबी कहे या खुद गर्ज।